आया जी। दो सप्लाई साइड की जी। तो जनाब ये अब था जी जामिल का। अस्सलाम वालेकुम। ओल्ड इज़ गोल्ड। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए जामिल, जो कि बहुत ही पुराना मॉडल है। और अगर आप देखें तो ये तकरीबन 20-25 साल से चल रहा है। ये देखिए तकरीबन जितने भी ये स्टिकर वगैरह है ये मिट चुके हैं, लेकिन अंदर देखिए कंडेंसर, इसे कहते हैं असली चीज़। तो टापा भी देखें, कहीं से आपको नहीं लगेगा कि ये एसी 20-25 साल चला है। और दूसरी तरफ अगर आप नया मॉडल का एसी लेते हो तो वो 4-5 साल के बाद जंग बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। ये देखिए, मैं इस वक्त मुखातिब हुआ आपके साथ जद्दा से, सऊदी अरेबिया का जो शहर है जद्दा। यहाँ नमी बहुत ज़्यादा होती है और उनमें नमक का भी मिलावट होता है, तो उस वजह से जो जंग है ना, ये लोहे को बहुत जल्दी पकड़ते हैं। लेकिन ये देखिए, धूल हर जगह मौजूद है लेकिन कोई भी कहीं भी जंग नज़र नहीं आ रहा। ये है पुराने मॉडल का एसी। अब शिकायत आई थी कि ठंडा नहीं कर रहा, तो ठंडे का जो मसला है वो यहाँ आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। ये जो ये कंटेक्टर लगा है, ये जो कंटेक्टर है ना, ये जल चुका है। इस वजह से वो ठंडा नहीं कर पा रहा, आउटडोर चल नहीं पा रहा। लेकिन फ़िलहाल एसी अंदर से चालू है और अगर हम टेस्ट करें तो इसमें पावर भी मौजूद है, कंट्रोल भी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है। लेकिन जो कंटेक्टर है इसका कोयल जला है अंदर बाहर सारा, तो ये काम नहीं कर पा रहा। ये आप देख सकते हैं इसकी हालत। तो अभी आपको चला के दिखाते भी हैं इस एसी को। तो अगर हम देख सके तो इस तरफ से जो हमारे तारे लगी है ये है मेन सप्लाई। ये आप देख लें, ये लगा है इन एल, और दूसरी तरफ पे ये लगा है जो जा रहा है। एक पंखे वाली वायर है और एक कंप्रेसर वाली। अब इसको लाइव चेक करने के लिए हम सिंपल सी एक ट्रिक हम इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए, ये हमने पंखे वाली वायर निकाल ली। ये पंखे की कॉमन है, इसको हम ऑपरेट करेंगे यहाँ मेन के साथ डायरेक्ट अटैच कर देंगे। यहाँ देख लें, जैसे मैंने लगा दी, ये आप देख सकते हैं पंखा चल गया, मोटर चल गया। इसी तरह हम इसको एक साइड पे लगा के दूसरी तरफ से जो है कंप्रेसर की वायर निकालेंगे। ये कंप्रेसर का कॉमन आ गया। इसको भी यहाँ से हम निकाल के ये आ गया कंप्रेसर का वायर, कंप्रेसर का कॉमन। इसको भी जो हम लेके भी सीधा लगाएंगे, ये चल पड़ा। तो जनाब ये आप देख सकते हैं, अभी हमने आर्जी तौर पे टेस्टिंग के लिए चलाया हुआ है, तो ये चल गया है। सारा कुछ इसका ठीक है और ज़बरदस्त चल रहा है। कूलिंग, हीटिंग सब कुछ बराबर है। लेकिन जो हमारा कनेक्टर है, ये इसकी हालत भी आप देख रहे हैं। तो जी ये है प्रॉब्लम। अब इसका हम इंशाल्लाह कनेक्टर चेंज कर देंगे और फिर इसको चला के तो ये सही चलेगा। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो जी हमारा कनेक्टर आ चुका है। ये देखिए जी, ये रहा कनेक्टर। तो अब मैं आपको इसकी थोड़ी सेटिंग बताता हूँ। ये है इसका न्यूट्रल और मेन। यहाँ हम दो सप्लाई के देंगे तार, तो ये चलने लगेगा, ये दबने लगेगा। अब ये काम कैसे करता है, ये आप हिसाब लगा लें कि एक सेफ्टी डिवाइस है, एक बटन है जो कि 220 से ऑटोमेटिकली चलता है, 220 वोल्टेज से।
इसको हम ये साइडों से 220 वोल्टेज लगाएंगे तो इसके पीछे एक बटन लगा है, वो बटन प्रेस होगा तो जो सप्लाई है ना वो यहाँ से यहाँ पास हो जाएगी। यहाँ हम मेन सप्लाई देंगे, यहाँ से दे चाहे यहाँ से दे, लेकिन एक तरफ से मेन सप्लाई और दूसरी तरफ से वही सप्लाई आगे निकल के जो कंप्रेसर को जाती है और पंखे को, वो यहाँ से निकलेगी। तो जब इसको अंदर जो इंडोर का पीसीबी होता है, जब वो करंट निकालती है, जब वो अंदर से करंट बाहर भेजती है 220 वोल्टेज कंट्रोल, तो वो यहाँ आता है करंट। जब ये दबता है, जब ये आता है तो बटन प्रेस हो जाता है, तो यहाँ से जो यहाँ कनेक्ट हो जाता है लाइट, यहाँ से यहाँ पावर पास हो जाता है और तो आगे कंप्रेसर और पंखा चलने लगता है। तो यही इसका फंक्शन है और यही इसका तरीक़ाकार है। दो सप्लाई, मेन सप्लाई और वही जो मेन सप्लाई आगे कंप्रेसर को निकलता है, तो मतलब कि बीच में ये कनेक्टर लगेगा। तो चले आइए इसको लगाते हैं और लगाने के बाद इसको चला के आपको इंशाल्लाह दिखा भी देंगे। पुराना जी, तो ये रहा पुराना कंटेक्टर जो कि बिल्कुल ये आप देख सकते हैं गल गया है, ख़राब हो चुका है। जैसा कि मैंने आपको आगे भी बताया, ये दो सप्लाई साइडों से ये इस कॉइल के लिए होती है ताकि वो बटन दबा सके, प्रेस कर सके, और यहाँ बटन लगा होता है जो प्रेस होके एक तरफ से सप्लाई दूसरी तरफ चली जाती है। तो ये अभी हमने लगा दिया है, वो भी आपको एक दफ़ा और रिवाइव करवाते हैं। ये लगा लिया हमने कंटेक्टर। अब आप मैं तारे भी समझाता हूँ। ये रही कॉमन पंखे की, ये कॉमन कंप्रेसर की, और ये पीछे से जो कॉमन के लिए सप्लाई आता है वो है। और यहाँ से हमने एक न्यूट्रन इसको दिया कॉइल को, और यहाँ अंदर से जो किट जो पीसीबी इंडोर वाली कंट्रोल निकालती है वो यहाँ लगती है। तो यहाँ पे जब 220 मिलेगा करंट, इसके अंदर बटन लगाएं, बटन प्रेस होगा तो यहाँ जो करंट है वो यहाँ पास आउट हो जाएगा और कंप्रेसर और पंखा चलने लग जाएगा। तो आउटडोर इस तरह हमारा चलता रहेगा। स्टॉप करो जी नाज़रीन, हमारा आउटडोर चल गया है, एकदम ज़बरदस्त चल रहा है। ये आप देख सकते हैं इसकी पंखे की स्पीड, हवा, ये सारा कुछ। और यहाँ देखिए कूलिंग इसकी एकदम कम रतूबा छोड़ दिया, मतलब कि नमी छोड़ दी। उसका मतलब है हमारा आउटडोर सही चल रहा है, कूलिंग एकदम ज़बरदस्त। तो ये था जी